Yes. But we were discussing pH. Acids and bases we had discussed. By tomorrow, I will show you the activities of the pH paper with the help of the pH paper. Let us complete the pH. Hai kya? After that, I will show you the different materials like the lemon juice, concentrated sulfuric acid, yeah, hydrochloric acid. We will choose these acids as well as the bases, sodium hydroxide, and I will perform the activities in front of you and you will observe the color changes in the pH paper. ठीक है. सो व्हाट इज पीएच? वी ऑलरेडी डिस्कस्ड. व्हाट डू यू मीन बाय द पीएच? पीएच इज पी स्मॉल एच कैपिटल, दैट इज नेगेटिव लॉगरिथम ऑफ हाइड्रोजन आयंस. वी विल से लाइक दिस. एंड द अदर वन इज पोटेंस ऑफ हाइड्रोजन. पोटेंस ऑफ हाइड्रोजन. व्हाट इज पीएच? पोटेंस. पोटेंस मीन्स पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन, राइट. अब as we had discussed ki it was given by the Sorensen in 1909. It was given by Sorensen. A scale is given by Sorensen in 1909. theek hai. Who gave this? Sorensen in 1909, he gave this pH scale. He gave this pH scale and it has the value of 0 to 14. It has the values of 0 to 14. ठीक है. Why we need this pH scale? अगर हम acid और bases कर रहे हैं तो that can be, we can do with the help of the litmus paper. But why we are using this pH paper? Because it will tell us the strength of the acid and bases. Means how much strong acid and the base is there. It is calculated or it is, मतलब we will come to know with the help of the pH paper. It is having the 0 to 14 value. 7 is the neutral, that is at the water, green in color. When we will move right to here, then the acidic strength will increase. When we will move over there, then the basic strength will increase, right. This is done, acidic and the basic is calculated. Now the next topic is ठीक है. अब हाउ दिस पीएच इज इम्पोर्टेंट. अब ये पीएच इम्पोर्टेंट क्यों है? व्हाई दिस पीएच इज इम्पोर्टेंट? अब हमारे लिए ये जरूरी क्यों है पीएच? कहाँ पे पीएच यूज होता है? पीएच वी हैड डिस्कस. नाउ द इम्पोर्टेंस ऑफ पीएच इन एवरी डे लाइफ. इम्पोर्टेंस ऑफ पीएच इन एवरी डे लाइफ. कलर्स आई टोल्ड यू अर्लियर. इम्पोर्टेंस ऑफ pH in every day's life. अब हमारी लाइफ में वेयर दिस pH plays a role. हमारी लाइफ में अब ये pH कहाँ पे रोल प्ले करता है? वेयर इट इज प्लेइंग रोल. वाई इट इज इम्पॉर्टेंट? क्यों इम्पॉर्टेंट है pH? तो हमारी लाइफ में क्यों इम्पॉर्टेंट है pH? नंबर वन, दैट pH इज यूज इन आर लाइक. अगर हम बात कर रहे हैं कि पीएच इज इम्पोर्टेंट, इम्पोर्टेंस ऑफ पीएच इन एवरीडे लाइफ. लाइक हम बहुत सारी एक्टिविटीज देखते हैं जहां पे पीएच रोल प्ले करता है. आपने डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ा है इन बायो, वेयर यू ऑब्जर्व दैट द पीएच इज वेरी इंपॉर्टेंट. इट इज प्रेजेंट इन आर स्टमक. सॉरी, पीएच कह रही हूँ, एचसीएल. एचसीएल इज प्रेजेंट इन आर स्टमक. ठीक है, दैट प्लेज अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल. लेकिन as in chemistry all of you are aware with that the HCl is a strong acid. तो क्या ये हमारी बॉडी में सही है? कितना एसिड होना चाहिए स्टमक में? बिकॉज इफ यू विल ईट मोर स्पाइसी फूड, आप बहुत ज्यादा स्पाइसी फूड खा लेते हो, ठीक है, मिर्ची खाते हो या बाहर से जंक फूड खाते हो, तो what will happen in that case? जब हम ये सारी चीजें खाते हैं हमारे स्टमक में the HCl that is very important, जो बहुत important है for digestion के लिए, वहीं पे वो HCl हमारी body में नुकसान करता है, right? वो acidity create करता है. Sometimes इतना acid हो जाता है उससे stomach की बहुत सारी problem हो जाती है, right? आप कई animals को God gifted है for their defense system. उनके defense system में means when any animal will attack on it, they secrete a acid. ठीक है, फॉर डिफेंस, लाइक अपने आप को बचाने के लिए दे आर यूजिंग दिस वन. ठीक है,
similarly, HCl that is present in our body, in stomach, that is very important. But when the acid in our mouth, it increases, it causes a tooth decay. So the acid that is important, where it is beneficial or harmful, that comes under the importance of pH in our daily life. Write down the first point under this importance of pH. pH in our digestive system. pH in our digestive system. अब ये pH हमारे digestive system में क्या role play करता है? Students are joining very late. What is the role of pH in our digestive system? हमारी body में pH का क्या role है? कैसे होएगा? Anyone can explain? अभी मैंने थोड़ा सा बताया कि pH कैसे role play करता है. Yes, Gursimran, Gursimar. Ma'am, good morning, ma'am. Good morning, बेटे. मैम अगर पीएच 3 से 5 के बीच में होगा तो डाइजेशन होगी. अगर पीएच किस में? चलो मैं ही बोलती हूँ. पीएच इन अ डाइजेस्टिव सिस्टम, एज वी आर अवेयर, आर स्टमक प्रोड्यूसेस एचसीएल व्हिच हेल्प इन द डाइजेशन, व्हिच हेल्प्स इन द डाइजेशन. But when we are eating the very spicy food and the pH level will increase in our body, then it causes the acidity. It causes the acidity. ठीक है? अब हमारी body में acidity cause हो जाएगी when we are eating very मतलब spicy food. ठीक है? या amount of HCl when it increases in our body, it causes the acidity. जब हमारी बॉडी में एसिडिटी कॉज होती है, एक्सेस एसिड इन द स्टमक, ये एसिडिटी क्या होता है? एक्सेस एसिड इन द स्टमक, एक्सेस एसिड इन द स्टमक कॉजेस इनडाइजेशन. ये हमारी बॉडी में इनडाइजेशन कॉज करता है, जिसको हम बोलते हैं एसिडिटी. यानी कि हमारी बॉडी में एसिड ज्यादा हो गया. जब हमारी बॉडी में एसिड ज्यादा हो जाता है, मोस्ट ऑफ द टाइम घर में अगर हम लोग एसिड ज्यादा हो जाए तो व्हाट वी यूज टू टेक, वी यूज टू टेक द मिल्क, है ना, इनो, राइट, बेकिंग सोडा. लाइक व्हेन द एसिडिक स्ट्रेंथ, यानी कि एसिडिटी हो जाती है, इनडाइजेशन कॉज होती है, एट दैट टाइम वी विल टेक, वी विल क्योर द रेमेडी. रेमेडी मीन्स उसका इलाज क्या है, व्हाट वी विल टेक द मिल्क ऑफ मैग्नीशिया एंड बेकिंग सोडा. ठीक है? जब हमारी बॉडी में एसिडिटी ज्यादा हो जाती है, ठीक है, तो हम वहां पे एंट एसिड लेते हैं. वी विल टेक एंट एसिड्स. एंट एसिड्स मींस द रेमेडी दैट वी विल टेक, द रेमेडी वी विल टेक दैट इज कॉल्ड एंट एसिड. कौन से एंट एसिड लेंगे हम? जो कि बेसिक इन नेचर होंगे. एंट एसिड्स क्या होते हैं? Being basic in nature, it will neutralize the effect of, it will neutralize the effect of acid. Is it clear, bete? ये क्या करते हैं? Antacids are being basic in nature. They will neutralize the effect of acid. ठीक है? और हमें relief मिलती है. तो कौन कौन से antacids हैं? Magnesium hydroxide, जिसको हम बोलते हैं milk of magnesia. कौन कौन से antacids हैं हमारे पास? Antacids लिख रही हूं मैं. Eno लिख सकते हो आप. Jellosil you used to take. यहां पे हम लिख रहे हैं milk of मैग्नीशिया, दैट इज मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, राइट. सेकेंड इज सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट और सोडियम बाइकार्बोनेट. दैट इज NaH CO3, दैट इज कॉल्ड बेकिंग सोडा, राइट. वी विल टेक दीज टू एंटेसिड्स.
यहां तक डाउट किसी को? यहां तक किसी को डाउट? सेकेंड लिखो, पीएच चेंजेस एज द कॉज ऑफ टूथ डिके. सेकेंड पॉइंट, पीएच चेंजेस as the cause of tooth decay. अब इसमें क्या, pH changes the cause of the tooth decay. अब इसमें क्या होता है कि अब जब हम बहुत सारे foods जैसे लेते हैं जिसमें sugar present है, जब हम sugar खाते हैं, chocolates हो गया, ice creams हो गया, when they will enter in our mouth, like उसके ऊपर bacteria act करता है, bacteria act on it and produces the acid. Bacteria act on it and produces acid. अब जब वो acid हमारी body में, तो मतलब mouth में, वो acid का level 5.5 से less हो जाता है. When the mouth, like the acid जो है, pH जो है, when the pH is less than 5.5, ठीक है, it causes tooth decay. It causes tooth decay. हम जब sugary food लेते हैं तो bacteria उनके ऊपर act करता है, it causes acid, it releases acid. जब इस acid का pH level 5.5 से less हो जाता है, then it starts, then it harms the tooth and it is called tooth decay. As all of you know that the teeth जो हैं, these are made up of calcium phosphate. जो enamel है, that is made up of calcium phosphate. That is a very strong, ठीक है? But when the acid level less than 5.5, it starts corroding the tooth. ये हमारे teeth के ऊपर से corrode करना शुरू कर देता है. That is called tooth decay. At that time, what precautions we have to take care? We have to मतलब rinse our mouth regularly. Goggles should be there, like we can avoid the food, sugary product, brush your teeth two or three, matlab, daily, theek hai? Two times daily. So these will help to maintain the balance of the pH level in our mouth. Is it clear? Right? Then the third point. पहला हो गया डाइजेशन में, सेकंड हो गया टूथ डिके, तीसरा आर प्लांट्स एंड एनिमल्स आर सेंसिटिव टू पीएच चेंज. ये इसमें दो टॉपिक्स हैं, प्लांट्स एंड एनिमल्स आर सेंसिटिव टू पीएच चेंज. व्हाट वी विल सी अंडर दिस, आपको पता है कि जब हम कोई भी क्रॉप उगाते हैं, राइट, एनी क्रॉप वी विल सो, तो इट विल बी मतलब इफ वी आर सोइंग तो इट विल गिव अ गुड क्रॉप और इट विल ग्रो व्हेन द सॉइल इज नीदर एसिडिक नॉर बेसिक. मतलब जब सॉइल जो है ना ज्यादा एसिड हो ना ज्यादा बेसिक हो, एट दैट टाइम द सॉइल विल इजिली ग्रो. ठीक है, अब इसमें प्लांट मतलब व्हेन वी आर ग्रोइंग और प्लांट्स आर वेरी सेंसिटिव, तो होता क्या है, हाउ द एसिड इज इंक्रीजेस इन द सॉइल और द बेसिक इंक्रीजेस, लाइक व्हेन द रेन अकर्स समटाइम इट इज हैविंग द एसिड रेन. जब बारिश होती है और उसका पीएच लेवल 5.6 होता है, देन इट कॉजेस द एसिड रेन. गेटिंग माय पॉइंट, कि व्हेन द पीएच इज 5.6 देन इट कॉजेस एसिड रेन. और जब एसिड रेन होगी, और एसिड रेन होने का मतलब क्या है कि व्हेन इट विल अकर एस रेन अकर देन इट एंटर्स इनटू द सोइल एंड द सोइल बिकम्स मोर एसिडिक, देन वी आर नॉट एबल टू ग्रो द क्रॉप्स एट दैट टाइम. व्हाट वी हैव टू डू, हमें उस टाइम पे क्या करना है, व्हाट द फार्मर्स विल यूज टू रिमूव दैट या टू न्यूट्रलाइज द एसिडिक इफेक्ट, दे विल एड कैल्शियम ऑक्साइड. कैल्शियम के तीनों प्रोडक्ट जो है ना, दे विल एड कैल्शियम ऑक्साइड, चूना, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड एंड कैल्शियम कार्बोनेट, क्विक लाइम, कैल्शियम, व्हेन सॉइल इज एसिडिक. तो इसको न्यूट्रलाइज कैसे करते हैं, बाय एडिंग
कैल्शियम ऑक्साइड, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड एंड कैल्शियम कार्बोनेट. ठीक है, व्हेन द सॉइल इज टू मच एसिडिक, व्हेन द सॉइल इज एसिडिक बाय द एसिड रेन, दैट इज पीएच इज इक्वल टू 5.6, देन वी विल न्यूट्रलाइज द एसिड by adding calcium oxide, that is quicklime, lime water and calcium carbonate. The farmers will add this and neutralize the effect of the acid and then they are able to grow the crops. Ab usi tarah se if the soil is more basic, agar soil basic ho gayi, theek hai, ab soil basic hai, yahan pe acidic tha, when soil is acidic, jab bhi ye soil basic ho gayi, at that time they add manures. ठीक है, उस टाइम पे दे विल एड द मैन्योर्स. व्हेन दे आर एडिंग लाइक द सॉइल इज मोर बेसिक एट दैट टाइम ऑर्गेनिक, मतलब ऑर्गेनिक कंपोस्ट जिसके अंदर मैन्योर्स आ जाते हैं, कंपोस्ट आ गया, दे विल एड इट बिकॉज इट विल इंक्रीज द एसिड, इट विल रिलीज द एसिड. यस अमृत, अनम्यूट योर सेल्फ बेटे. ओके, इसमें हमने कहा पहले हमने अपनी बात करी अपने अंदर की डाइजेस्टिव सिस्टम की, कि जब हमारी बॉडी में HCl दैट इज प्रेजेंट इन आवर स्टमक, वो प्रेजेंट है बिकॉज पेप्सिन उसी की प्रेजेंस में एक्टिव होता है. अब जब वो एक्टिव है, द प्रेजेंट है, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. बट जब हम स्पाइसी फूड ज्यादा खाते हैं, एट दैट टाइम एसिड ज्यादा हो जाता है. एट दैट टाइम टू न्यूट्रलाइज द इफेक्ट ऑफ द एसिड वी हैव टू टेक एज एन एंटासिड, that is milk of magnesia as well as the sodium hydrogen carbonate, that is baking soda. Second point we discussed, the tooth decay, how it helpful or harmful in a tooth. Like jab hum bahut zyada sugary product lete hai to bacteria unke upar act karega and it releases the more acid. When this acid level is 5.5, less than the 5.5, that means it is harmful. Us samay pe हमारे दांत जो है, द इनेमल जो है, दैट इज द हार्डेस्ट मटेरियल, बट इट स्टार्ट्स करोडिंग. इन द सेम वे प्लांट्स एंड एनिमल्स के ऊपर इसका क्या इफेक्ट है, एसिडिक और बेसिक का क्या इफेक्ट है? जब बारिश होती है तो सम टाइम बारिश में एसिड की अमाउंट ज्यादा होती है एंड द सॉइल इज मोर एसिडिक ड्यू टू द एसिड रेन. जब उसका पीएच लेवल 5.6 होगा तब हम फार्मर्स उसमें ऐड करते हैं बाय एडिंग कैल्शियम ऑक्साइड, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड एंड कैल्शियम कार्बोनेट. दे आर एडिंग इन इट टू मेक इट न्यूट्रलाइज द इफेक्ट ऑफ द एसिड. उसी तरह इफ द सॉइल इज मोर बेसिक देन दे विल एड मैन्योर्स, देन दे विल एड मैन्योर्स. व्हेन द सॉइल इज मोर बेसिक दे विल एड मैन्योर्स टू द सॉइल सो दैट टू न्यूट्रलाइज द इफेक्ट ऑफ द बेसिक, बिकॉज इन मैन्योर्स एसिड इज प्रेजेंट. Manures and compost में acid present होता है, it will neutralize the effect of the base. Is it clear? अब plants की बात तो आपने कर ली, how it will affect the animals? In the same way, acid rain हुई, acid rain का pH कितना है? हमने acid rain का pH कह रहे हैं, pH of acid rain. हम किसको कहते हैं acid rain? जब ये 5.6 मतलब 5.5 तक हो गया या 6 हो गया, then we will say the acid rain. अब जब pH of acid rain 5.6 है, बारिश हुई, ये पानी गया water bodies में, lakes में, ponds में, तो it will definitely affect the survival of the aquatic organism. It will harmful to the aquatic organism. Now अगर ये acid rain हो रही है और उससे aquatic animals die कर रहे हैं, then how can we cover it? Yeah, how can we help them? So again, if the pH jo hai 5.6 ho jai aur acid rain ho jai, tab hum waha pe kya add karte hain? Calcium carbonate is often added. When water is acidic, jab barish ki wajah se pani bhi acidic ho jata hai, it will harm to the aquatic animals. ठीक है, एट दैट टाइम वी विल एड कैल्शियम कार्बोनेट, एड कैल्शियम कार्बोनेट टू न्यूट्रलाइज द इफेक्ट, टू न्यूट्रलाइज द इफेक्ट ऑफ द एसिड.
इज इट क्लियर, इज इट क्लियर बेटे? ठीक है, वगैरह को नुकसान नहीं होता। हाँ जी कृष, म्यूट योरसेल्फ। ओके, इज इट क्लियर? तीन पॉइंट क्लियर है, इनर डाइजेस्टिव सिस्टम, टूथ डिके एंड थर्ड वन इज इन एवरीडे लाइफ। कल लेक्चर कोई भी मिस नहीं करेगा बिकॉज आई विल शो यू द ऑल द एक्टिविटीज। इज इट क्लियर? फोर्थ वन इज, तीसरा ये हो गया। अब फोर्थ पीएच हमारी बॉडी में या पीएच हमें कैसे हेल्पफुल है, हम डेली रूटीन में पीएच हमारी लाइफ में कहाँ पे इम्पोर्टेंट है, दैट इज हमने बात कर ली, अपनी बात कर ली, हमने बात कर ली मिट्टी की, बात कर ली प्लांट्स की, बात कर ली एनिमल्स की, बात कर ली। बट आई टोल्ड यू कि सम ऑफ द एनिमल्स दे आर रिलीजिंग द एसिड फॉर सेल्फ डिफेंस, अपने आप को बचाने के लिए। ठीक है, सो राइट डाउन द फोर्थ पॉइंट, सेल्फ डिफेंस बाय एनिमल्स एंड प्लांट्स, सेल्फ डिफेंस बाय एनिमल्स एंड प्लांट्स। ठीक है, अपने आप को बचाने के लिए थ्रू केमिकल वारफेयर। दिस इज इम्पॉर्टेंट टॉपिक, ये इम्पॉर्टेंट है बिकॉज इसमें ना बहुत बार क्वेश्चन आते हैं, इसको ध्यान से समझ लेना। सेल्फ डिफेंस दैट मीन्स अपने आप को बचाना। अब एनिमल्स और प्लांट्स अपने आप को कैसे बचाते हैं? ऑल ऑफ यू आर अवेयर कि कुछ प्लांट्स में थॉर्न्स लगे होते हैं, ठीक है, कांटे लगे होते हैं, जैसे रोज प्लांट में, तो इट प्रोटेक्ट, ठीक है, वो उसमें डिफेंसिव सिस्टम है। अब ये थ्रू केमिकल वारफेयर, केमिकल वारफेयर मीन्स दे विल रिलीज सम सॉर्ट ऑफ अ केमिकल। ठीक है, थॉर्न्स हो गया जो वहां पे प्रेजेंट है, बट केमिकल दैट मीन्स दे आर रिलीजिंग सम केमिकल्स। एनिमल्स में क्या होता है, यहाँ पे प्लीज नोट डाउन कर लो, जब आपको एंट स्टिंग करे, व्हेन एंट स्टिंग, और यू कैन से बी, व्हेन एंट एंड बी स्टिंग्स, ठीक है जी, जब ये दो चीजें स्टिंग करती हैं, दे रिलीजेस मिथेनोइक एसिड, जिसको हम एक और नाम बोलते हैं फॉर्मिक एसिड। जब आपको चींटी काटती है तो आपको थोड़ी देर इरिटेशन होती है, बी स्टिंग करती है तो बहुत इरिटेशन होती है, एट दैट टाइम यू यूज टू रब द आयरन जो बैंगल है ऑन इट, बट व्हाई यू आर रबिंग, आप क्यों रब करते हो, क्यों रब करते हो, विल यू एनीवन कैन एक्सप्लेन व्हाई? टू न्यूट्रलाइज। कैसे न्यूट्रलाइज, कैसे न्यूट्रलाइज? आपके बैंगल पे बेस है मैम, बाय लाइक रबिंग विद द मेटल एंड एसिड रिएक्ट्स विद द मेटल, देन व्हाट दे विल प्रोड्यूस, सॉल्ट, सॉल्ट प्लस H2O हाइड्रोजन। एक्चुअली में हम क्या करते हैं, हम एसिड को बाहर निकालते हैं। अब हम बात कर रहे हैं कि जब एंट और बी ने स्टिंग करा, आपकी बॉडी में इसने रिलीज कर दिया मिथेनोइक एसिड, राइट? जब ये मिथेनोइक एसिड आपकी बॉडी में रिलीज कर दिया, एट दैट टाइम इसको न्यूट्रलाइज कैसे करते हैं? न्यूट्रलाइज बाय रबिंग समथिंग, बाय रबिंग बेकिंग सोडा, बाय रबिंग बेस, बाय रबिंग बेस, इसके ऊपर बेस रब करके हम लोग करते हैं, बाय रबिंग बेस दैट इज द बेकिंग सोडा और सोप यू कैन रब। बच्चे कीप दिस थिंग इन योर माइंड, कभी भी आपको बी स्टिंग कर जाए, राइट, एंड स्टिंग कर जाए, बी स्टिंग कर जाए, आपने कभी भी कोशिश नहीं करनी कड़ा रब करने से, बैंगल रब करने से, इट्स बेटर अप्लाई सोप ऑन दैट एरिया, इमीडिएटली इरिटेशन विल बी रिमूव्ड, बिकॉज इन द सोप और द बेकिंग सोडा बेस इज प्रेजेंट, व्हेन द बेस विल एक्ट ऑन द एसिड इट विल न्यूट्रलाइज द इफेक्ट ऑफ द एसिड एंड यू विल गेट रिलीफ, you will relieve from the pain. Getting my point? Yes, Divyansh? Divyansh, bolo bete.
मैम सोप से भी तो रब हो सकता है। मैं वही लिखा बेकिंग सोडा एंड सोप, आई एम टेलिंग इट टू यू, अप्लाई सोप। हम और नॉर्मली बच्चे सोप इज अवेलेबल, कोई भी आपके पास सोप है एट दैट टाइम अप्लाई सोप ऑन इट, इमीडिएटली यू विल फील कि नो पेन इज देयर बिकॉज एसिड इमीडिएटली न्यूट्रलाइज हो जाता है, राइट। देन ये तो एक हो गया जब उसने मिथेनोइक एसिड निकाला। इसी के साथ एक होती है वेस्क, जो काले से बी की तरह ही होती है, व्हेन वेस्क स्टिंग, जब आपको वेस्क स्टिंग करती है, ठीक है, इट रिलीजेस बेस इन योर बॉडी, बेस रिलीज करती, ठीक है। एट दैट टाइम वी हैव टू अप्लाई विनेगर ऑन इट, एसिड लगाना चाहिए न्यूट्रलाइज करने के लिए, एसिड दैट इज विनेगर, यू कैन अप्लाई विनेगर ऑन इट टू न्यूट्रलाइज द इफेक्ट ऑफ बेस। ये याद रखना कि जब आपको क्वेश्चन आए कि हनी बी ने स्टिंग करा, इट इंजेक्ट मिथेनोइक एसिड और द फॉर्मिक एसिड इन टू द बॉडी एंड इट वी विल गेट रिलीफ फ्रॉम इट बाय रबिंग द बेस, बेकिंग सोडा और सोप ऑन इट। बट वेन वेस्ट स्टिंग ऑन इट, वेस्ट स्टिंग, इट रिलीजेस बेस इन आर बॉडी एंड बाय अप्लाइंग द विनेगर, ठीक है, अ वेरी माइल्ड एसिड यू कैन रब एंड वी विल गेट द रिलीफ। इज इट क्लियर? क्लियर। उसी तरह से एनिमल्स की बात हो गई, अब उसी तरह से प्लांट्स ऑल्सो रिलीजेस सम काइंड ऑफ द केमिकल्स टू प्रोटेक्ट देमसेल्फ। अब कौन सा ऐसा प्लांट है जो अपने आप को बचाता है, ठीक है, इसमें हमारे पास है लीव्स ऑफ नेटल प्लांट, लीव्स ऑफ नेटल प्लांट, ठीक है। जब ये नेटल प्लांट बहुत तीखी तीखी उसकी स्पाइंस की तरह मतलब होते हैं, हेयर होते हैं, स्टिंगिंग हेयर, इट इंजेक्ट आल्सो मिथेनोइक एसिड। हम जब हिली एरिया में जाते हैं ना, तो वहां पे सम टाइम बहुत इरिटेशन स्टार्ट हो जाती है इफ वी विल कम टू टच या बाय मिस्टेक वी टच दीज काइंड ऑफ द प्लांट मिथेनोइक एसिड, ठीक है। उस टाइम पे नेचर ऑल्सो हैड गिवन, अर्जुन एक मिनट, नेचर ऑल्सो गिव द रेमेडी फॉर दिस, नेचर ने इसी की रेमेडी इसी के साथ दी है, दैट इज द डॉक प्लांट, डॉक प्लांट, बाय रबिंग या बाय न्यूट्रलाइज बाय रबिंग डॉक प्लांट, ठीक है। भांग का होता है ये, डॉग प्लांट रब करते ही आपको रिलीज और रिलीव मिलना शुरू हो जाता है, ठीक है बच्चे। हाँ जी, हाँ जी बेटे, अनम्यूट करो हरजोबन। मैम आपने वो के लिखा लीव्स ऑफ नेटल, ऐसे ना एक मतलब ग्री ऐसे इसके ऊपर, ऐसे ऊपर ना नेटल्स लगे होते हैं, स्ट्रिंग लगे होते हैं हेयरी, ठीक है। ये बाय चांस आप हिली एरिया में पेड़ों में से निकल रहे हो या कहीं से, तो क्या होता है सम टाइम आप किसी के साथ टच करते हो तो आपको इरिटेशन स्टार्ट हो जाती है, तो वहीं पे उसकी रेमेडी साथ में है मिथेनोइक एसिड वो रिलीज करता है। डॉग प्लांट इज द रेमेडी, वी हैव टू टेक द डॉग प्लांट रब इट एंड अप्लाई ऑन द इन्फेक्टेड एरिया, सो वी विल गेट द रिलीफ फ्रॉम दिस बिकॉज इट विल न्यूट्रलाइज द इफेक्ट ऑफ एसिड, ठीक है जी। एनी डाउट? दिस इज एक्चुअली इम्पॉर्टेंट टॉपिक, बहुत ईजी है बट मोस्टली ये क्वेश्चन पेपर में आता होता है, दैट्स व्हाई आई एम टेलिंग, एंड बाय टुमारो वी आई विल शो यू ऑल दिस पीएच, ठीक है बच्चे, ओके। मैम जब हनी बी काटती है तो बेकिंग सोडा ज्यादा इफेक्टिव है के सोप? बच्चा ऑनेस्टली स्पीकिंग कि नो डाउट बेकिंग सोडा भी इफेक्टिव है, बट बेकिंग सोडा किचन में ढूंढने जाओ, सपोज व्हेन यू आर इन स्कूल और आपको बी स्टिंग कर गई है, तो व्हाट यू आर हैविंग, इमीडिएटली यू कैन अप्लाई सोप, सोप इज आल्सो हैविंग द बेस इज देयर, उसमें भी बेस की अमाउंट प्रॉपर है, तो व्हेन यू विल रब इट इमीडिएटली आपको न्यूट्रलाइज होता है। दोनों के केस में बेस है, वट एवर यू आर हैविंग यू कैन यूज दैट, ठीक है दिशांत, ओके चलिए, ओके बच्चा, Have a nice day.